समुद्र की गहराइयों में एक ऐसी आवाज गूंजी जिसे आज तक कोई समझ नहीं पाया। 1999 में पैसिफिक ओशन के नीचे से रिकॉर्ड हुई ये आवाज इतनी तेज थी कि 5000 किलोमीटर दूर तक सुनी गई। इस आवाज को वैज्ञानिकों ने नाम दिया द ब्लूप। ये आवाज इतनी रहस्यमयी थी कि आज तक उसके स्रोत का कोई सबूत नहीं मिला। कुछ लोगों का मानना है कि ये किसी विशाल समुद्री जीव की आवाज थी जो इंसानों से छुपा हुआ है। नासा ने भी इस आवाज को रिकॉर्ड किया, लेकिन आज तक कोई इसे डिकोड नहीं कर पाया। साउंड एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये किसी भी जात जीव जैसे व्हेल, भूकंप या ज्वालामुखी की आवाज नहीं थी। सब हैरान रह गए। अगर ये सच में किसी जीव की आवाज थी तो वो इतना बड़ा होगा जितना हमने कभी सोचा भी नहीं। ब्लू व्हेल से भी विशाल, एक अनदेखा समुद्री रहस्य। आज भी पैसिफिक ओशन की कुछ जगहों पर ऐसी आवाजें सुनाई देती हैं, लेकिन सब बेनाम। क्या समुद्र में कोई ऐसा जीव छुपा है जो अभी तक खोजा नहीं गया?